55 इंच 80x80 के यहाँ का जीरो निकाल दिया बे भाई। क्या क्या दिया रे भाई, ऐसी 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 है। अच्छा इसको सुला के नहीं लेना बोलता। चलो काट रहे इसको, ले काट। सेरेमनी, ओपनिंग सेरेमनी। तालियां बजा। अरे तालिया तालिया तालिया। मेरे से लोन निकला है, मैं नहीं निकाल निकाल। स्टैंड, ये भी एक स्टैंड है। 2 स्टैंड है। ये क्या चीज़ है? मैनुअल रिमोट होगा ये। रिमोट तो ये है। तो कितना बड़ा रिमोट है? इतना बड़ा रिमोट, 2 सेल दिया। इतनी बड़ी टीवी और छटक भर का रिमोट देते हैं। शर्म भी नहीं लगती लोगों को। खोलना उसको क्या है? ये टीवी के मैनुअल है। इसमें ये टीवी का क्या है? केबल है। केबल है ये। HDMI के कौन सा है? ये नहीं है भाई, ये तो टीवी जिससे चालू होती है वो केबल है। मैनुअल। अच्छा कैसा कैसा लगाने का, ऊपर से नीचे से वो दिया है। चल छोड़, इसको रख बाजू में। निकल। भाई क्या है बाबा, मैं कुछ किया। इतनी बड़ी टीवी है। निकाल जिसको। बहुत बढ़िया। यही है अपना। देखोगे भाई, अपना पैनल देखो इसका। तेरे घर पे HD चैनल नहीं है क्या? नहीं अभी लगाना, लेकिन लगा लेंगे।
ये इसकी ड्यूरेबिलिटी वगैरह कैसी है, मतलब हाथ वाथ लगा लो ये नहीं आता ना कुछ? छोटे बच्चों का अगर गलती से हाथ वाथ लग गया, पता चला टीवी गई। इसका कुछ आता है क्या ऐसा गार्ड वार्ड वगैरह, स्क्रीन प्रोटेक्टर वगैरह टाइप कुछ? हाँ अच्छा बना नहीं है क्या? मतलब कुछ ऐसा प्रोटेक्टर, मतलब बच्चों का अगर हाथ भी लगा तो कुछ हो ना स्क्रीन को। कोई भी एलसीडी एलईडी का अभी तक के कार्ड होना नहीं। बनना चाहिए ना बट उल्टा तो हाथ लगा तो कुछ नहीं होगा। अच्छा यहाँ पे लगानी है।
भी है, खाएंगे वहाँ पे। इसके अगर अपने को कनेक्ट वनेक्ट करना रहा तो पैसा करते हैं। हाँ, निफ्टी @50, निफ्टी @50 कैपिटल एन। हाँ, कैपिटल एन है ना, निफ्टी ईमेल भी डालना पड़ता है क्या? ओके, भाई फाइनली चालू टीवी। क्या आज लगाएंगे? आज देखेंगे भाई, KGF देखेंगे, वो फिर से देखेंगे। कॉन्जरिंग लगाओ, कॉन्जरिंग लगाओ, क्या भूल भुलैया लगाओ, एनाबेल डायरेक्ट। सबसे खतरनाक हॉरर मूवी लगना जी कैसेट। लगना जी कैसेट